हे गाइस, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक कमाल का वीडियो रिंगटोन लेकर आया हूं। अगर दोस्तों आप इस वीडियो रिंगटोन को आप अपने मोबाइल में सेट कर लेते हो तो जब आपके पास किसी का कॉल आएगा तो कुछ इस तरह का वीडियो रिंगटोन चलेगा आपके मोबाइल के होम स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी कमाल का लुक देखने में लगेगा। बस इसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना है दोस्तों, इस वीडियो को यहाँ से लाइक कर देना। दोस्तों लाइक कर देना, लाइक करना एकदम फ्री होता है, तो प्लीज़ यार लाइक कर देना। और दोस्तों आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस रेड वाले बटन को दबाकर चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कर देना है। बगल में जो घंटी आपको मिलेगी उस घंटी पर क्लिक करके आपको ऑल पर सिलेक्ट कर देना है दोस्तों, ताकि जब मैं कोई नया वीडियो आपके लिए लाऊं तो आप मिस ना हो। दोस्तों आपको नीचे जाना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना। कमेंट में दोस्तों यहाँ पर आपको वीडियो रिंगटोन लिखकर कमेंट को सिंपली सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद दोस्तों एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए जो वीडियो आप देख रहे हैं उस वीडियो के टाइटल पर आपको क्लिक कर देना है। डिस्क्रिप्शन में आपको उस ऐप का लिंक मिलेगा, तो सिंपली उस लिंक पर क्लिक करके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों जब आप इस एप्लीकेशन को फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पर आपको मैक डिफ़ॉल्ट डायलर का आइकन मिलेगा, तो कोने में आपको सेट का आइकन मिलेगा, तो सिंपली आपको उस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको चेंज पर क्लिक कर देना। चेंज पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डू नॉट डिस्टर्ब का आइकन मिलेगा, तो कोने में आपको सेट वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वीडियो रिंगटोन का आइकन मिलेगा, तो सिंपली इसके परमिशन को यहाँ पर आपको इनेबल कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रीन ओवरले का आइकन मिलेगा, तो सिंपली इसके परमिशन को यहाँ से आपको इनेबल कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बेसिक परमिशन का आइकन मिलेगा, तो कोने में आपको सेट वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको अलाउ का आइकन मिलेगा, तो सिंपली आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पर आपको सिलेक्ट वीडियो का आइकन मिलेगा, तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियो रिंगटोन देखने को मिल जाएंगे। जो भी आपको अच्छा लगता है सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों आपको कोने में सही का आइकन मिलेगा, तो सिंपली सही वाले आइकन पर आपको क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने ऑल कॉन्टैक्ट का आइकन मिलेगा, तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल में सेट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप सेट बैकग्राउंड, यहाँ पर अगर आप बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं यहाँ पर आपको सेट बैकग्राउंड का आइकन मिलेगा, तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना। जो भी बैकग्राउंड आपको अच्छा लगता है सिंपली आपको सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आप कॉल बटन का आइकन लगाना चाहते हैं यहाँ पर आपको कॉल बटन वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो भी कॉल बटन आपको अच्छा लगता है सिंपली आपको उस पर सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल के होम स्क्रीन पर सेट हो जाएगा। अगर दोस्तों आप अपना खुद का वीडियो लगाना चाहते हैं, वीडियो रिंगटोन लगाना चाहते हैं, तो सिंपली आपको चॉइस फ्रॉम गैलरी का आइकन मिलेगा, तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप अपना खुद का वीडियो लगा सकते हैं। दोस्तों जब भी किसी का कॉल आएगा तो आपके मोबाइल में आपका खुद का वीडियो रिंगटोन चलेगा। दोस्तों यहाँ पर आपको और भी वीडियो रिंगटोन देखने को मिल जाएँ, जो भी आपको अच्छा लगता है सिंपली सिलेक्ट करके आप लगा सकते हैं। अगर दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें।